हमारे टींडा सारे हैं वो हमारे लिए 7 अप लेके आए हैं, वो भी हम खाएंगे और पिएंगे। नई बिल्डिंग 2021 10 ना लिखिया किवें गया? कमरे दी लाइटां ने कमरे दी लाइटां जलाइयां होई दियां। ये क्या है? ब्लॉकेज स्टार्ट हो चुकी है। उस साइड ते है कोई गड्डी, उस साइड ते कोई नजर नहीं आ रही ओए। लेकिन ये क्या पंगा है क्या? मुश्किल वो नहीं है। रोड ये बंद किया या नहीं रोड बंद नहीं है, सीधा जाएगा। बंद किया ने रोड नहीं यार किधर जाना है, बंद नहीं होके काम चल रहे होना ता लगदा है पे आज काम करन देने थे। हाँ हाँ बंद नहीं होना, बंद नहीं होगा रोड। वो शुरता खड़ा आगे कम रोड बंद किया ने। ये क्या हो गया? दूसरा रोड कौन सा था? एक्सीडेंट नहीं है क्या कोई? शायद कोई एक्सीडेंट है। ये सारे लोग इधर खड़ोते हुए हैं, सारी गड्डी खड़ोती नहीं है ना, काफ़ी ज़्यादा रश पे है। उस साइड तक है ना कितनी गड्डी खड़ोती है, इधर वो सामने गड्डी खड़ोती नहीं, राह बंद किया है। राह ब्लॉक है, राह बंद किया है। ये जड़े खड़ोते हैं यार। अच्छा से वीडियो बनाओ, मेरे व्हाट्सएप भेजो। मैं भेजेगा, बना के सारा भेजेगा। गड्डी खड़ोती शुरू हो गई ना खाप दोनों साइडों से। हाँ बाहर जाने का रास्ता है, बाकी शहर आराम आराम से आराम से। बहुत रश पड़ी है। महेंद्र देख ले दोनों साइडों पे गाड़ी, पूरा एंजॉय कर रहा है सब। हाँ ये बात 10 मिनट होनी है गेम इसकी, उसके लिए इतनी दुनिया खड़ी है। अपने को बिल्कुल टेम्पो नहीं है ना यार, हाले 9 मिनट ने जा कितने लासा जेब रख है उसे नहीं फंसने जा, तू कुछ भी नहीं होगा। आगे है उसे सारा रोड खाली पे फंस गया, नजर आ रहा थी खलो रहा ऐसा क्या मुश्किल है। चले गए सब फिलहाल हैप्पी न्यू ईयर नाइट। इस टाइम हम हैं अलखेल रोड पे और यहाँ पे बस थोड़ी देर में शुरू होने वाला है फायर। नीचे तक कर देता है।
उधर उधर भी है, वो साइड में भी है, वो साइड में भी है, वो उधर भी है, उस तरफ दोनों तरफ है। फिनिश हो गया। चलो जी आ जाओ, हो गया फिनिश। चल आजा आजा आजा, खत्म हो गया।